सत श्रीकाल दोस्तों जैसे तो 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 वोटर कार्ड गुम हो गया है तो चिंता न करो घर कर बैठे ही तीन तो दोबारा अपना वोटर कार्ड बना सकते हो अडियो डिटेल न दसागे कि किमें अपना वोटर कार्ड डाउनलोड करना है सब तो पहला गूगल खोलो गूगल के टाइप करो नैशनल वोटर सर्विस पोर्टल नैशनल वोटर सर्विस पोर्टल टाइप करके उस क्लिक कर दो पहला एकन जो तो थोड़े सामने आएगा एन वी एस पी वाला उस पर क्लिक कर दो एन वी एस पी ध्यान रखना है तो कि कोई होर आइकन नहीं खोलना यह स्क्रीन तो सामने खुलेगी फाइव सैकेंड में अपने आप रीडायरैक्ट हो जाएगी फाइव सैकेंड लगेगी जेकर तुम जल्दी करना चाहो तो क्लिक हेयर पर क्लिक करके डायरेक्टली डायर पेज पर जा सकते हो रेनर पर तुम देखोगे ईपिक डाउनलोड पिक डाउनलोड की ऑप्शन है उसके ऊपर क्लिक करो जो तीस क्लिक करोगे तो करो नैक्सट पेज खुलेगा तो सामने लॉगइन और असं लॉगइन नहीं करना क्योंकि अभी फस्ट टाइम इस खोल रहे हैं था। था है। तो सूनअप करना पड़ेगा सो अलिक करें अपर साइनअप क्लिक करने तो बादन खुल जाएगी पहले एकिन फ़ोन नंबर फिर करना है सेकंड ईमेल आई डी ये ऑप्शनल है कर फिल करना चाहो कर सकते हो नहीं तो स्किप भी कर सकते हो नैक्सट कैप्चा फिल करो जो भी कैपिटल चाहता कैपिटल समॉल समॉल अल्फाबैटिकली अल्फाबैटिकली जिस तरह तुम्हें तो शो हों उस तरह कैप्चा फिल करके नैक्सट क्लिक कर दो नैक्सट स्क्रीन खुलेगी जिसका तो फर्स्ट नेम अच्छे गल्स में फर्स्ट नेम पढ़ देना लास्ट नेम के तो अपना सैकंड नाम जो लास्ट नेम पता नैक्सट तुम पासवर्ड तुम क्रिएट करना तुम कोई भी पासवर्ड अपना क्रिएट कर सकते हो तो सेंड ओ टी पी क्लिक कर देना दो पी आे तो फोन नंबर के उपर दूसरा थोड़े तो ईमेल आई डी दोनों पासवर्ड तुम फिल कर देने ओ टी पी ओ पी फिल कर तो बाद वेरीफाई तक क्लिक कर देना वेरीफाई पर क्लिक तो बाद एक मैसेज डिस्प्ले होएगा यू हैव सक्सेसफुली रजिस्टर्ड सो लॉग इन पर क्लिक करो दोबारा स्क्रीन पहले वाली खुल जाएगी उसे अपना फोन नंबर फिल करो जोड़ा तुम हमें रजिस्टर किया फोन नंबर फिल करो अपना तो अपना पासवर्ड जो सैट किया पासवर्ड लगा तो बाद कैप्चा फिल करो रिक्वेस्ट फॉर ओ टी पी कलर रिक्वैसट फॉर ओ टी पी आ रही है उस पर तो से क्लिक कर देना तो दोबारा तू टी पी थोड़े तो मोबाइल नंबर के उपर आ जाएगा वो तो मोबाइल नंबर दे पी फिल करके वेरीफाई आए लॉगिन तो क्लिक करें फिर पहला वाली स्क्रीन खुल गई कई बार अभी कन्फ्यूज हो जाएंगे कि यह दोबारा स्क्रीन आ गई बट ये उपर तो नाम डिस्प्ले हो जाएगा जिस तक तो लग जाएगा कि तीन तो लॉगइन कर चुके दोबारा ई पिक डाउनलोड तो क्लिक करा इतने ईपिक नंबर बनना ईपिक नंबर थोड़ा तो तो वोटर लिस्ट चो मिल किसी पिंडच बहुत बार बंद को मिल सकती है जेकर नहीं तो मैं तुम्हें वो लिस्ट डाउनलोड कर भी तरीका दस देव सो स्टेट सिलेक्ट करना जो पंजाब है तो पंजाब जो कोई होर स्टेट है तो वोट कितने उस सिलेक्ट कर लेना सामने इतने तो पूरी डिटेल आ जाएगी तो नाम फादर नेम और मेल फीमेल जो है ਸਾਰੇ ਤੁਹਾਡਾ ਇੱਥੇ ਸ਼ੋ ਹੋ ਜਾਦਾ ਬਟ ਨੀਚੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ ਗਰ ਮੋਬਾਈਲ ਇਟ ਨਾ ਰਜਿਸਟਰ ਇਟ ਮੀਨਸ ਤੁਹਾਡਾ ਫੋਨ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਵੋਟਰ ਕਾਰਡ ਦਾ ਲਿੰਕ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਕੋਣ ਅਸੀਂ ਦੇਖਾਂਗੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਉਹ ਲਿੰਕ ਕਿਵੇਂ ਕਰਨਾ ਹੈ ਉਸ ਵਾਸਤੇ ਸਾਨੂੰ ਫਾਰਮ ਨੰਬਰ 1 ਫਿਲ ਕਰਨਾ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਸਾਨੂੰ ਪ੍ਰੋਫਾਈਲ ਦੇ ਉੱਪਰ ਕਲਿੱਕ ਕਰਨਾ ਪਵੇਗਾ ਨਾਮ ਦੇ ਲਿਖੇ ਹੋਏ ਪਰੋਫਾਈਲ ਸ਼ੋ ਹੋਏਗੀ ਇਹ ਵਾਲੀ ਸਕਰੀਨ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਖੁੱਲ੍ਹ ਜਾਏਗੀ ਇਸ ਸਕਰੀਨ ਵਿੱਚ थोड़े नाम के अगर एडिट की ऑप्शन आए तो एडिट करने वास्ते ईपिक नंबर फिल करके सबमिट कर दो बार बार ई पिक नंबर फिल ना करना पाए लैफ्ट कोर्नर के उपर फॉर्म्स के उपर क्लिक करा तो सारे फॉर्म साढ़े सामने खुल जाएंगे ये बहुत सारे फॉर्म्स ने जो अलग अलग प्रैक्शन वास्ते, वास्ते वरते जाते हैं फॉर्म नंबर एट ये क्लिक करा उस तो बाद सूचेगा कि तीन अपना आप कर रहे हो किसी होर का जी भी ऑप्शन है जो खुद कर रहे हो अपने नहीं तो अदर से क्लिक करके उसका ई के नंबर करके फा नैक्सट क्लिक कर दें पूरी डिटेल नज़र आ जाएगी जिसका भी नंबर रजिस्टर कर रहे हो चेक करके ओके से क्लिक कर चार ऑप्शन तो सामने खुल पर अं सैकड बारे ऑप्शन लवेंगे जिद तो अदर अडरस वगैरह कलैक्शन की ऑप्शन है सो अभी सैकंड ऑप्शन से क्लिक करेंगे बाकी ऑप्शन तो पढ़ना चाह पढ़ सैकेंड ऑप्शन से क्लिक करन बात अभी ओके से क्लिक करा फॉर्म खुल जाएगा साढ़े सामने इसमें तो बहुत सारी ऑप्शन तक देखने को मिलनी है कि तीन की करेक्शन कर हो जी भी करैक्शन करना चाहते हो कर सकते हो सारे फॉर्म अच्छी तरह रीड कर लो देखो मोबाइल नंबर पर क्लिकता इतने अपना मोबाइल नंबर फिल कर लगा जब लिंक करना चाहते हो लिंक करने तो बाद नैक्स क्लिक करो प्लेस प्लेस तो प्लेस जी प्लेस वोटर रजिस्टर फिल कर सकते हो जब कोई भी अपना जितना फॉर्म फिल कर रहे कैप्चा पूछेगा कैप्चा फिल करो कैप्चा फिल करने तो बाद सेंड ओ टी पी ये ओ टी पी फिर फोन पर आएगा जो फोन रजिस्टर किया उस फोन पर ओटीपी आएगा उस फोन तो ओ टीपी लैके इस फिल करते नैक्स कर फॉर्म दोबारा तो सामने फिल किया होगा जो फिल कर चुके चेक कर लेना कि थोड़ा फोन नंबर जोड़ा भरया वह सही है जो गलत है जब फॉर्म के अड्रैस वगैरह कलैक्शन की वो चैक कर लेने कि सही है गलत है जेकर कोई गलती है तो असं दोबारा जा सकते अदरवाइज ओके करके अगे फॉरवर्ड करेंगे इससे अक्नोलेजमेंट नंबर आ जाएगा इसमें कि सेव कर सकते फ्यूचर जेकर कर चेक करना किसी वे कलैक्शन होगी है ज नहीं की प्रोसैस है स्टेटस चेक करने वास्ते इसको कर सकते ओके तो क्लिक करा नैक्सट ऑप्शन से सान खुल जाएगी जो पहले स्टार्टिंग आई हूँ अं दोबारा उस ईपेक डाउनलोड के वापस क्लिक करा क्लिक करने बाद करीन साढ़े सामने ये वाली खुलेगी। इतने अभी ईपिक नंबर दोबारा फिल करना जिसका भी अभी वोटर कार्ड डाउनलोड करना ई नंबर फिल किया स्टेट सिलेक्ट किया सर्च किया तो सामने वोटर का पूरा डिटेल आ जाएगी और उस नंबर थोड़ा मोबाइल नंबर भी अगे फिल किया डाउनलोड भी ऑप्शन है ओ टी पीते फिल करने तो बाद वेरीफाई करने तो बाद डाउनलोड ईपिक की ऑप्शन खुल जाएगी ई पिक डाउनलोड करके तुम डैक्टॉप सेव कर सकते हो इतने तुम्हें शो नहीं रहेगा तो स्क्रीन रिकॉर्डिंग प्रॉप सेफ्टी सेव नहीं है पर मैं डैस्कटॉप से सेव कर लिया इतने तुम्हें किसी होर मैंबर को ऐड करना चाहो होर मैंबर ऐड करके उसका भी ਵੋਟਰ ਕਾਰਡ ਡਾਊਨਲੋਡ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਸੋ ਕਾਫੀ ਡਿਟੇਲਡ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾਇਆ ਸੀ ਫਿਰ ਵੀ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਜੋ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੋਵੇ ਕਮੈਂਟ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਆਪਣੇ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛ ਸਕਦੇ ਹੋ ਸਿੱਧਾ ਜਵਾਬ ਦੇਵਾਂਗੇ ਜਦੋਂ ਡਾਊਨਲੋਡ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਡੈਸਕਟਾਪ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਵੋਟਰ ਕਾਰਡ ਡਾਊਨਲੋਡ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਕੁਝ ਚੀਜ਼ਾਂ ਅਪਲੋਡ ਕੀਤੀਆਂ ਹਨ ਇਹ ਤੇ ਫੋਟੋ ਹੋਏਗੀ ਤੁਹਾਡੀ ਫਰਾਂ ਨੇਮ ਫਾਦਰ ਨੇਮ पूरी डिटेल एक क्यू आर कोड भी होगा क्यू आर कोड कोई तो स्कैन करके अपना वोटर कार्ड की डिटेल भी देख सकते हो चेक करने वास्ते नीचे तो सारी डिटेल कि चो हल्का किसी चोट कितने बूथ के, तो केड़ा है, के तो केड़ा है, सारा कुछ डिटेल नीचे, फिल की मिल जाएगी सो इसी वोटर कार्ड डाउनलोड करने का तरीका बड़ा ही ईजी सो धनवाद दोस्तों वीडियो देखने लिये इस तरह अपना वोटर कार्ड डाउ डाउनलोड करो कि सू कमेंटा में दस्यो तो तो कि तुम्हें भीडियो किमें लगी बहुत बहुत धनबाद सारा